कौन सा सांप बोलते हैं इसको? पता नहीं सर। ये देख रेल की पटरी पे बैठा हुआ है और ये अचानक से अभी नज़र आया। काफ़ी बड़ा है लेकिन लिपटा हुआ है एकदम। जहरीला है ना ये? हाँ सर। फॉरेस्ट का एकदम पत्ता का कलर का है। हाँ उसमें तो दिखेगा भी नहीं पेड़ पे तो। देखिए जीभ कर रहा है। जीभ निकाल रहा है ना।